ऑल फॉर यू चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे ऑल फॉर यू चैनल पर पहली बार आए हो सके तो हमारे ऑल फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर आप देख सकेंगे टीवी, वॉशिंग मशीन, रेफ्रिजरेटर, लैपटॉप, मोबाइल, घड़ी, कपड़े, शूज इत्यादि की अनबॉक्सिंग, इनके रिव्यूज और इनके बारे में अधिक की जानकारी। यह वीडियो है बजाज मैजेस्टी इंस्टेंट वाटर गीजर के बारे में। इस वीडियो में आप देख सकेंगे बजाज मैजेस्टी इंस्टेंट वाटर गीजर के फीचर्स, स्पेसिफिकेशंस और 1 साल इस्तेमाल करने बाद का इसका डिटेल रिव्यू। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखता है बजाज का यह मैजेस्टी इंस्टेंट वाटर गीजर। यह गीजर 1 लीटर का है। यह 1 लीटर और 3 लीटर के साइज में मार्केट में उपलब्ध है। इस बजाज मैजेस्टी इंस्टेंट वाटर गीजर में थर्मोप्लास्टिक की आउटर बॉडी दी गई है, जिसकी वजह से पानी से यह खराब नहीं होगा। इस गीजर को ISI सर्टिफिकेशन दिया गया है। इस बजाज मैजेस्टी गीजर में इस्तेमाल किए गए वायर्स को अग्निरोधी और आग के प्रसार को सीमित करने के लिए डिजाइन किया गया है। इस गीजर की वैटेज 3 किलो वैट्स है। 3 किलो वैट्स के गीजर पानी को बहुत ही जल्दी गर्म कर देते हैं। इस गीजर को आप वर्टिकली ही लगा सकते हैं। बजाज ने इस मैजेस्टी गीजर को 3 सेफ्टी फीचर्स दिए हैं: थर्मोस्टेट, थर्मल कटआउट और फ्यूजिबल प्लग। इस गीजर के कॉर्ड वायर की लंबाई 1 मीटर है। इस गीजर का वजन 9 किलोग्राम है। इस गीजर का प्रेशर रेट 8 बार है। यह आपको सिर्फ ब्रांडेड कंपनी के गीजर्स में ही देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं गीजर के सामने ही पावर और हीटिंग बटन दिए गए हैं। पावर बटन लाइट जब आप गीजर को ऑन करते हैं तब चालू हो जाती है। हीटिंग बटन की लाइट जब तक गीजर पानी को गर्म करता है तब तक चालू रहती है, और जब गीजर पानी को गर्म करना बंद कर देता है तब यह लाइट बंद हो जाती है। यह गीजर पानी ज्यादा गर्म हो जाने पर अपने आप ही पानी गर्म करना बंद कर देता है। यह एक ऑटोमेटिक गीजर है। आप देख सकते हैं गीजर के नीचे इनलेट और आउटलेट कनेक्शन दिया गया है। गीजर के नीचे एक रीसेट बटन दिया गया है। जब गीजर किसी कारणवश पानी को गर्म करना अपने आप ही बंद नहीं कर सकता है और पानी का तापमान 180 डिग्री के ऊपर चला जाता है, तब यह रीसेट बटन अपने आप ही ट्रिप होकर पानी को गर्म करने से गीजर को रोकता है। यह रीसेट बटन गीजर का एक महत्वपूर्ण बटन है। गीजर के नीचे एक स्टिकर है, वहाँ पर गीजर के बारे में कुछ डिटेल्स दी गई है। इस गीजर के टैंक का स्टील मटेरियल ग्लास लाइन्ड कोटिंग है, जिसकी वजह से यह टैंक जल्दी खराब नहीं होता है। आप हमेशा ब्रांडेड गीजर ही खरीदें, क्योंकि लोकल गीजर का वाटर टैंक जल्दी खराब हो जाता है और वह वाटर टैंक रिप्लेस भी नहीं होता है। इस गीजर के इनलेट कनेक्शन पर चिपकाए गए इस लाल रंग के स्टिकर पर साफ लिखा गया है वारंटी वॉइड इफ सील टैम्पर्ड। आप इस गीजर के सील के साथ छेड़खानी मत कीजिए, वरना आपकी गीजर की वारंटी खत्म हो जाएगी। तो कुछ इस तरह के हैं इस बजाज मैजेस्टी इंस्टेंट वाटर गीजर के फीचर्स और स्पेसिफिकेशन। 1 साल इस बजाज मैजेस्टी इंस्टेंट वाटर गीजर को लगभग हर रोज इस्तेमाल करने के बाद मैं यकीन से कह सकता हूँ कि यह एक बेहतरीन वाटर गीजर है। बजाज ने इस वाटर टैंक के लिए 5 साल की वारंटी दी है और गीजर के लिए 2 साल की वारंटी दी है। गीजर चालू करते ही यह कुछ ही सेकंड में पानी को गर्म करना शुरू कर देता है। आपको पानी गर्म होने का इंतजार नहीं करना पड़ता है। यह वाटर गीजर एक सुरक्षित वाटर गीजर है। इसमें आपके सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा गया है। इस गीजर की पूरी बॉडी अच्छे क्वालिटी प्लास्टिक से बनी है। आप देख सकते हैं इस गीजर का डिजाइन बाजार में मिलने वाले गोल मटोल गीजर से अलग है। गीजर के इनलेट और आउटलेट में हमेशा स्टील पाइप का इस्तेमाल कीजिए। प्लास्टिक का पाइप गर्म पानी से खराब होने की संभावना रहती है। गीजर इस्तेमाल करने के बाद इसके टैंक में जमा गर्म पानी नल के द्वारा हमेशा पूरा निकाल दीजिए। इससे गीजर के अंदरूनी पार्ट्स खराब नहीं होंगे। अगर आपको इस बजाज मैजेस्टी इंस्टेंट वाटर गीजर के कीमत के बारे में या फीचर के बारे में अधिक की जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस गीजर की लिंक देके रखी है। आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसे लगा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हो सके तो हमारे ऑल फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। टेक केयर, हैव अ नाइस डे।